आपको भी बनाना है एकदम फास्ट ब्रेकफास्ट तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसके पहले मैं लूँगी दही, दही में डालूँगी मैश किया आलू, मैश किया पनीर, ऑनियन, कैप्सिकम, हरी मिर्च, थोड़ा सा स्वीट कॉर्न, नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, कॉर्नफ्लावर डालने के बाद उसका जो एक मैं एक अच्छा सा डो बनाकर रेडी कर दूँगी। फिर मैं हैंड पर थोड़ा सा ऑयल लगाने के बाद मैं उसे फटाफट से कबाब का शेप दे दूँगी, यानी कि आज मैं बनाने वाली हूँ दही कबाब। फिर उसे मैं ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरह से कोटिंग करने के बाद मैं इसे लो फ्लेम में फ्राई कर दूँगा। रेडी है हमारा दही कबाब। चैनल को सब्सक्राइब कर